K30 मशीन ESSL कंपनी की आती है। इस मशीन में ये प्रॉब्लम आ गई है कि इसमें नंबर 2 बटन काम नहीं कर रहा है। अब हम इसको ऑन करके देखेंगे। ये देखिए ऑन हो गई है। अब हम इसका भी बटन दबा के देखेंगे। एक नंबर ये काम कर रहा है, ये दो नंबर काम नहीं कर रहा है, 3 काम कर रहा है। ये देखिए 4 5 6 7 8 9। ये देखिए 2 नंबर काम नहीं कर रहा है सिर्फ इसका। अब हम इसको जो है ये ठीक करना सीखेंगे। देखिए 2 बिल्कुल काम नहीं कर रहा है, 3 चल रहा है, 4 5 6। ये सब बटन सारे काम कर रहे हैं, बस आपका नंबर 2 बटन काम नहीं कर रहा है। ये देखिए 2 नंबर काम नहीं कर रहा है। अब देखिए, अब इसको हम बंद करेंगे। ये ऑफ हो गई है। इसमें देखिए पीछे 4 स्क्रू होते हैं, एक, ये 2 और ये 3 और साइड में एक 4 ऐसे होता है। अब हम इसको स्क्रू ड्राइवर की मदद से खोलेंगे। इसको आराम से ही खोलना है, ज़्यादा ताकत नहीं लगानी है क्योंकि प्लास्टिक में होता है ये। इसको आराम आराम से खोल के हम इसके पेचों को साइड में रखेंगे। ये देखिए अब हम इसके पेज खुल चुके हैं। अब हम इसको आराम से खोलेंगे। सारे हमने पेज खोल लिए हैं। अभी देखिए हम इसको जो है आराम से खोलेंगे। ये ऑन हो गई है। अब इसको देखते हैं ऑन कैसे हो गया। बंद कर दिया हमने दोबारा से। अब इसको खोलेंगे। देखिए इसमें एक स्क्रू और रह गया है। अब ये अंदर की साइड होता है, इसको भी खोलेंगे, उसके बाद ये खुलेगी। तो टोटल इसमें 5 स्क्रू होते हैं। ये देखिए हमने इसको खोल लिया है। अब हम इसमें सबसे पहले बैटरी का जैक निकाल देंगे। ये देखिए बैटरी का ये जैक है। ये देखिए सेंसर का जैक है। इसको ये स्पीकर हो गया है, इसका जैक निकाल देंगे। ये स्पीकर होता है। ये सेंसर का जैक है। इसको आराम से हम खोलेंगे।
ये फिंगरप्रिंट का जैक हम निकालेंगे आराम से। ये डिस्प्ले जैक, ये हल्का सा बाहर निकाल के फिर इसको आराम से निकल जाता है। इसको ये ब्लैक ब्लैक है, इसको ऊपर से खींचेंगे हल्का सा, जैसे आगे की साइड करेंगे इसको, तो उसके बाद ये खुल जाएगा। ये देखिए ये अब खुल जाएगा। ये निकाल देंगे यहाँ से हम इसको। अब हम इसकी पूरी प्लेट निकाल देंगे। ये देखिए ये जो है यहाँ लॉक है, लॉक को हल्का सा, ये देखिए लॉक, लॉक है इसका, प्लास्टिक का लॉक होता है। ये देखिए इसी के नीचे बटन होते हैं। ये देखिए इसमें नंबर 2 काम नहीं कर रहा है। ये जो इन बटनों को हम रिपेयर कर देते हैं, उसके बाद ये बढ़िया चलने लग जाएगा। इन बटनों को खोलने के लिए हमें एक पिन की ज़रूरत पड़ेगी, या फिर आपके पास एक कोई सुई हो, उससे ये खुल जाता है आसानी से। अभी देखेंगे हम ये कैसे खुलेगा। ये देखिए मैंने पिन ली हुई है, पिन से हल्का सा इसको करेंगे तो ये खुल जाता है। इसके अंदर ये देखिए गोल गोल सा है, इसी यही जो है बटन का काम है। इसके नीचे कार्बन आ जाता है जिससे चलता नहीं। ये देखिए कार्बन आया हुआ है, इससे चलेगा नहीं, ये प्रॉब्लम करता है। ये देखिए कितना ब्लैक ब्लैक काला काला हो रखा है। इसको अब हम साफ़ करेंगे। आप कुछ भी ले सकते हैं, जैसे रेग मार्ल हो गया, या हार्डवेयर की दुकान से आप ला सकते हैं। फिर इसको साफ़ करके फिर ऐसे ही इसको लगा सकते हैं, उसके बाद ये ऑन हो जाता है। ये देखिए मैं रेग मार्ल लेके आया हूँ, 10 रुपये का आता है। ये हार्डवेयर की दुकान से मिल जाता है। इसको यहाँ से इतना थोड़ा सा फाड़ लीजिए, उसके बाद इसे घिसने के लिए काम आएगा। इसका जो है कार्बन हटाने के लिए इसको काम में लाया जाता है। ये देखिए, ये देखिए वाइट वाइट आपको दिखने लगेगा, अभी तो ब्लैक है। ये देखिए मैंने थोड़ा सा किया है इसमें, तो आधा ब्लैक आधा वाइट हो गया है, तो कार्बन हट गया है। इसे पूरी तरह हटाना है हमको। ये देखिए ऐसे इस प्रकार से हम इसको हटा सकते हैं कार्बन को। ये बटन के अंदर का हिस्सा है, इसको भी साफ़ करना जरूरी होता है, क्योंकि यहाँ पे भी कार्बन आ जाता है।
अब हम इसको जैसे लगाते हैं इसको ऐसे लगा देंगे। पहले ये लगाएंगे, उसके बाद इसका ये ऊपर से ये दबाने के लिए होता है बटन, ये लगाएंगे। उसके ऊपर इसका कवर लगा देंगे। ये देखिए कवर, इसको हम ऐसे हल्का सा प्रेस करेंगे तो ये लग जाता है ऑटोमेटिक। अभी देखिए लग चुका है। अब इसके हम जैक जैसे लगे हुए थे वैसे लगा देंगे। बाबू तो हटा दे। बाबू तो हट जा। ये हल्का सा बाहर खींच के ये खुल जाता है। इसको ज़्यादा नहीं खींचना, नहीं तो टूट जाता है। हल्का सा खींच के इसको इसमें लगा के फिर प्रेस कर देंगे हल्का सा, तो ये फिट हो जाता है इसमें। अब तो साइड हट जाना, इसमें आ रही है वो गोली वोली सब। अब ये देखिए ये डिस्प्ले का जैक है, इसको भी वैसे लगाएंगे।